कि एक नई वीडियो आई है जिसमें इस गाड़ी की सारी इन्फॉर्मेशन पता चल गई है इंटीरियर की, जो कि बहुत ही मस्त है। जैसे इस गाड़ी में आपको एड्रीनॉक्स सिस्टम मिलेगा इसके इंफोटेनमेंट स्क्रीन में, जिससे इस गाड़ी के सारे कंप्यूटर वगैरह चलेंगे, जो कि बहुत ही कूल सा है। इसमें आपको एलेक्सा कंट्रोल मिलेगा, जिससे अगर आप बोलेंगे ओपन दी सनरूफ तो आपकी गाड़ी की सनरूफ खुल जाएगी, जो कि काफी सही है। आपको सोनी की 3D साउंड मिलेगी, जिससे इस गाड़ी में आपको बहुत ही सारी डिफरेंट सेटिंग मिलती है इस गाड़ी की साउंड के लिए, जिससे आप ऐसे एम्पलीफाई कर सकते हैं अपना लिसनिंग एक्सपीरियंस। इसके डीजल वाले इंजन में आपको 3 डिफरेंट ड्राइविंग मोड मिलेंगे, जो कि जिप, जैप, जूम, जिससे इस गाड़ी में आप परफॉर्मेंस में ऑल्टरेशन कर सकते हैं। और जो इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो भी काफी कूल सा है, जिसमें आपको सारा कुछ ऐसे स्क्रीन वाला मिलता है, जो कि आपने शायद ही किसी और गाड़ी में देखा हो इसके सेगमेंट की।